पेरिफेरल हाईवे है। मैंने अपने प्लान में थोड़ा चेंज किया, मैं टाइम से थोड़ा सा जल्दी चल रहा हूँ। मुझे कल पहुँचना था दिल्ली मैक्स शाम तक, मैं 24 घंटे पहले, तो मैं दिल्ली लगभग पहुँच रहा हूँ। और प्लान में मैंने ये चेंज किया कि मैं अब जा रहा हूँ मेरठ। सामने एक बोर्ड है जिस पर लाइट पड़ी, उधर से मेरठ केवल 80 किलोमीटर्स यहाँ से। और इस बहाने मेरी बाइक भी घर देख लेगी। इसके भी दो एम थे अपनी ज़िंदगी के, एक तो ले जाना और दूसरा कभी मेरठ जाना। एक तो आज पूरा होने वाला है। अभी चलते हैं यहाँ तक। मैं धीरे धीरे राइड करूँगा जिससे कि थोड़ा ये हाईवे कैप्चर हो। चलो चलते हैं। की आवाज़ अभी हम धीरे धीरे चलेंगे। और बाइक पहुंची परिवार मेरठ। बाइक में थोड़ी सी आवाज़ है, देखना होगा। ये दूसरी बाइक, ये दोनों जाएंगे। अभी दो बाइक वहाँ मिलेंगी। चलो अभी रियो रॉक्सी के दर्शन करते हैं। बहुत ही सीधे बच्चे दोनों। इधर आ जाओ। इधर चलो यार, तो इधर ये रियो और ये आपकी बच्चा रॉक्सी। बड़ा ही प्रेम दोनों दिखाते हुए। ये चल रही यहाँ की तैयारी, सबने दुकान सजा रखी। ये सारे लगे पड़े, सब लग रखे, अपने अपनी दुकान ले ले गए। थोड़ी देर में निकलना है, गर्मी बहुत है। कुछ जैकेट्स यहाँ पड़ी हैं, फिर निकलेंगे हम। जल्दी जल्दी करो भाई।